लोग चलते रिक्शे में से तरबूज चुरा रहे थे, तभी एक तरबूज नीचे गिर जाता है। फिर ये लोग कार को भगा लेते हैं। फिर ये टकला आकर कहता है, भाई साहब अपने तरबूज उतार लो। ये आदमी तरबूज गिनकर कहता है, अरे टकले, आज फिर तरबूज कम हो गए। ये टकला कहता है, भैया मैं तो पूरे तरबूज गिन कर लाता हूँ, पता नहीं रास्ते में कैसे कम हो जाते हैं। फिर दूसरे दिन को ये लोग तरबूज ला रहे थे, तभी ये टकला मौलवी से कहता है, मैं पेशाब करने जा रहा हूँ, तुम तरबूजों का ध्यान रखना। फिर मौलवी अपने दोस्तों को बुलाकर तरबूज भरवाने लगता है। तभी टकला आ जाता है। फिर ये लोग टकले को देखकर भाग जाते हैं। फिर टकला कहता है, मौलवी अब तेरा क्या होगा? आगे देखने से पहले इंडिया, पाकिस्तान और नेपाल जहां से भी हो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। फिर ये टकला मौलवी को खूब मारता है।